अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपको ग्रेड बनाने का तरीका जो है वो सिखाएंगे कि आप अपने बर्ड्स और अपने परिंदों को किस तरह से सेहतमंद रख सकते हैं, और उसके लिए हम आपको एक ग्रेड दिखाएंगे। अब मेरे पास कबूतर हैं और कबूतर आप देख सकते हैं कि किस तरह से इस ग्रेड को देखें खा रहे हैं, और अभी ये देखें खुले हैं कबूतर और कितनी तेज़ी के साथ इसको खाएंगे। आगे हम इसको बनाने का तरीका आपको सिखाएंगे जी। मुर्गियां हों, तोते हों, बर्ड्स किस तरह के भी हों, चिड़ियां हों, ये सब के लिए मौजू है, और उनकी ग्रोथ में, अंडे देने में और सेहतमंद आपके परिंदे रहते हैं। भले उड़ने वाले हों परिंदे, भले आप जिस तरह से भी उनको रखते हैं सेहतमंद रहते हैं। आइए आपको तरीका समझाते हैं जी। ये कोयला है, कोयले को मैंने थोड़ा सा पहले से पीस लिया, मेरे पास कोई और चीज़ नहीं है। ये कच्चा वाला है और एक पक्का कोयला है, तो पक्का कोयला आपने लेना है जिसको आप अच्छी तरह से जो है वो पीस लें। मेरे पास ये एक चारपाई का पाया है जिससे मैंने इसको जो है वो आपके सामने बारीक किया है, और ये कच्चा वाला जो है ये नहीं, देखें आप समझ सकते हैं वो पाउडर नहीं बनेगा। तो ये अच्छी तरह से आप इसको बारीक कर लें जी इसको। और आप देख सकते हैं मैं अपनी हिसाब से, क्वांटिटी के हिसाब से बना रहा हूँ, तो 4-5 कोयले आप लेके उनको पीस के इस तरह से पाउडर बना लें। और उसके बाद आप ये देखें जी, ये है मेल्टॉन। तो मेल्टॉन जो है ये आपको किसी भी जानवरों की जो शॉप्स हैं जहाँ पे मेडिकल स्टोर हैं जानवरों के, वहाँ से आपको ये मिल जाएगा। और ये दूध की ग्रोथ बढ़ाने के लिए है, कैल्शियम के लिए काम आता है। तो ये आपके जानवरों को सेहतमंद रखेगा, उनकी कैल्शियम की कमी को पूरा करेगा, और आपके बच्चे जो बर्ड्स देंगे, अंडे में से निकलेंगे, वो सेहतमंद होंगे। और ये आप थोड़ा सा डाल लें, मैंने भी अपने हिसाब से जितना मैंने बनाना है, कोई 1 किलो का ये पैकेट होता है, तो उसमें से तकरीबन मैंने आधा किलो आप समझ सकते हैं मैंने निकाल लिया है। इसके अलावा जी आप देख सकते हैं हम इसमें ये मिर्च डाल रहे हैं, दादड़ मिर्च है, लाल कुटी हुई मिर्च जिसको बोलते हैं वो है। वो आप अपने अंदाजे से इसमें इतनी डाल सकते हैं, ये आपके परिंदे बहुत खुशी से खाते हैं। तो ये आपने इसमें दादड़ मिर्च डाल दी। उसके बाद जनाब इसमें आपने डालना है घोड़े का मसाला। जो घोड़ों को मसाला दिया जाता है, इसमें कुछ लोग जो है जी कच्चा मसाला डालते हैं, मतलब जो पाउडर शेप में नहीं होता, और वो उसमें प्याज और इस तरह की मुख्तलिफ चीज़ें उन्होंने कूट के उसको बनाया होता है। तो ये आप देख सकते हैं पाउडर शेप में है, इसमें बहुत सारी चीज़ें, नमक अभी आपके सामने मैंने इसको अपनी उंगलियों में मसला है, तो इसमें बहुत सारी चीज़ें शामिल हैं जी। 15-20 आइटम इसमें जो हैं वो शामिल हैं, आप देख सकते हैं मुख्तलिफ़ तरह के। और ये आपके कबूतरों के हाजमे के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है, और आप जैसे ही आप उनको देंगे आप देखेंगे कि आपके कबूतर जो हैं वो सेहतमंद रहेंगे, और इससे आपके कबूतरों की जो मरने की रेशो है वो बहुत कम हो जाएगी। आप देखेंगे आपके बर्ड्स जो हैं, जितने भी आप जो भी रखे हैं कबूतर हैं जो भी हैं, वो ज़्यादा जो हैं वो उनके यहाँ, आपके यहाँ बीमारी जो है वो कम आएगी। तो ये आपने आधा पाव के करीब जो है वो इसमें डाल लेना है, और फिर इसको आप अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आपको घोड़ों वालों के पास मिल जाएगा जो घोड़े के मसाला बनाते हैं उनसे। तो ये वाला पाउडर मसाला लेना है जी। जो लोग कच्चा मसाला डालते हैं जिसमें सब्ज़ मिर्च और इस तरह की चीज़ें डाली होती हैं, वो ठीक नहीं है। तो ये है जी क्रश वाइट पाउडर है, ये मार्बल क्रश है वाइट वाला, सैंड की तरह का होता है, रेत की तरह का, और ये आपके पिजन्स के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है। तो ये वाइट सैंड जो है ये आपको बिल्डिंग मटेरियल जो होता है जहाँ पे बिकता है वहाँ से आपको मिल जाएगी। इसको मार्बल पाउडर बोलते हैं। 1 किलो के करीब हमने इसमें कम से कम डाला है। तो इसको अच्छी तरह आप चेक कर लें, कोई साफ़ सुथरा होना चाहिए, कोई बीच में कोई चीज़ हो तो उसको निकाल दें। और इसके अलावा आपको जो है वो क्रश चाहिए होगी, और वो क्रश भी आपको मार्बल क्रश चाहिए, मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। ये वाली क्रश है, और ये जो है ये भी आपको बिल्डिंग मटेरियल जो बनाते हैं लोग उनसे आपको मिल जाएगी। और ये वाइट छोटे छोटे से जो हैं वो बजरी के दाने हैं छोटे छोटे से, तो ये कबूतरों के लिए बहुत अच्छे हैं, उनके हाजमे के लिए बहुत अच्छे हैं। ये उनकी पोट में रगड़ते हैं इसके साथ दाने को, और
रगड़ खा के दाना जो है वो जो है वो होता है पतला हो जाता है और फिर उसके बाद वो उसको हज़म कर सकते हैं। तो इसके बाद ये भी तकरीबन 1 किलो के करीब आपने डालना है और ये डालने के बाद आप इसमें जो है वो एग्स जो हैं वो भी ज़रूरी हैं। तो वो भी अभी हम आपको दिखाते हैं कि अंडों के छिलके जो हैं वो आपने इसमें जो है वो इस तरह से मैश कर लेना है हाथों के साथ आपने, और इस तरह से सुखा के अंडे के छिलकों को, और फिर उसके बाद आपने इस तरह से इसमें शामिल कर लेना है। ये भी उनकी कैल्शियम की कमी को जो है वो पूरा करेंगे आपके परिंदों की, और ख़ास तौर पे जो अंडे देने वाले परिंदे हैं उनके लिए ये बहुत बेहतरीन चीज़ है। ये 6 से 7 अंडे का जो छिलके हैं वो आप इसमें मिक्स करें और उसके बाद इसको आप जो है वो अच्छी तरह से मिक्स कर लें, और मिक्स करने के बाद फिर आप अपने बर्ड्स को दे सकते हैं। तो अभी हम आपको मिक्स करके दिखाते हैं कि ये सारा अमेज़ा जो हमने बनाया है, ये देखें आप इसको इस तरह से किसी भी चीज़ की मदद के साथ उसको मिक्स कर लें आपस में अच्छी तरह से। और ये मिक्स होने के, माफ़ कीजिएगा मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है, और ये मिक्स हो जाने के बाद आप इसकी शक्ल देख सकते हैं, ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से बीच में मिक्स हो गई हैं। अगर आप चाहें तो आप इसमें नमक जो है वो डाल सकते हैं, काला नमक और सफ़ेद नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा वैसे काला नमक लोग यूज़ करते हैं। तो काला नमक मैंने अलग से नहीं डाला क्योंकि ऑलरेडी घोड़े के जो मसाला था उसमें वो ऑलरेडी शामिल था। तो ये जनाब अब आपकी ग्रेड जो है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। तो इसको आप अगर आपके जानवर खुले हैं तो खुले में उनको उनके सामने रख दीजिए, और अगर आपके जानवर जो हैं वो पिंजरों में हैं और छोटे छोटे पिंजरों में, तो आप उनको उनके पिंजरों में पार्ट्स में जो है वो डाल के दे सकते हैं। अभी आपको दिखाता हूँ, ये मेरे पास एक जोड़ा है और ये इनको मैं ये देखें, इनके जो दाने वाला जो पार्ट है उसमें मैंने डाल दिया है। ये आप देख सकते हो, ये दाने के बर्तन में मैंने डाल दिया। अभी थोड़ी देर में आपके सामने ये खाना शुरू हो जाएंगे फ़ौरन, मतलब ये क्विक रिस्पांस है। ये चीज़ आप डालेंगे और परिंदे जो है आपके खाना शुरू हो जाएंगे। ये भी थोड़ा सा डरे हुए हैं, अभी आप देखेंगे कुछ सेकंड्स में ये बल्कि ये कुमरियाँ हैं जी नीचे मेरे पास, और इनको भी मैं ये आपको डाल के दिखा रहा हूँ। ये देखें जी, ये कुमरियों को डाल दिया है। अभी थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये खाना शुरू हो जाएंगी, और बल्कि मेरी कुमरियाँ तो लड़ाई भी करती हैं इस चीज़ के ऊपर। तो अभी आपको थोड़ी देर में समझ लग जाएगी कि किस तरह से वो इसको खाते हैं और कितना इसको पसंद करते हैं। ये देखें परिंदे आ गए हैं और ये कुमरियाँ इस पे ये देखें लड़ाई भी शुरू हो गई है। तो ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है जी आपके परिंदों के लिए, उनकी ग्रोथ के लिए, उनकी सेहत के लिए, और बीमारियों से आपके परिंदे बचे रहेंगे। ये एक शर्तिया टाइप की का नुस्खा है जो आप अपने परिंदों को देंगे तो आपके परिंदे जो हैं वो आपको अच्छा रिजल्ट, और परिंदे आपको बहुत माशाल्लाह अच्छा रिज़ल्ट देंगे। आप देख रहे हैं कि ये खाना शुरू हो गए हैं, कबूतर भी खा रहे हैं, और नीचे कुमरियाँ जो हैं उन्होंने तो लड़ाई शुरू कर दी है, और आप देख सकते हो ये कुमरियाँ भी खा रही हैं। तो दोस्तों आप ये चीज़ अपने परिंदों के लिए ज़रूर बनाएं, और आप देखेंगे कि आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट इसका आएगा और आपके परिंदे सेहतमंद रहेंगे। और ख़ास तौर पे जो अंडे जिनसे आप बच्चे लेते हैं, जिन परिंदों से ब्रीडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से जिन दोस्तों ने रखे हुए हैं, उनको बहुत अच्छा रिज़ल्ट जो है वो इसका आएगा। तो मेरी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अल्लाह।